गौतम बुद्ध को भगवा कहा जाता था। अगर मैं ऐसा कहूँ तो बहुत लोगों को यह प्रश्न आ सकता है कि भगवा यह शब्द तो एक रंग को दर्शाता है, गौतम बुद्ध जी को भगवा कैसे कहा जा सकता है। लेकिन जिस शब्द को आज हमने रंग सूचक बना लिया है, दरअसल 2600 साल पहले भगवा शब्द को रंग सूचक के रूप में उपयोग नहीं किया जाता था। भगवा शब्द को गुण सूचक के रूप में उपयोग किया गया था। त्रिपिटक के हर एक सूत्र के शुरुआत में एकं समयं भगवा यानी एक समय भगवान यहाँ पर विहार कर रहे थे, ऐसा वाक्य देखने को मिलता है। त्रिपिटक के खुद्दक निकाय के महानिदेश ग्रंथ में सारिपुत्त सूक्त है, जिसमें भगवान बुद्ध के साथ रहने वाले सारिपुत्त बनते जी भगवा शब्द का अर्थ बताते हैं। वह कहते हैं कि भगवाति गारवदि वचनंग यानी कि भगवा शब्द गौरव युक्त शब्द है। भग्ग रागोती भगवा यानी राग अटैचमेंट को भंग करने वाले वह भगवा है। भग्ग मोह ती भगवा यानी मोह का भंग करने वाले है, नष्ट करने वाले वह है भगवा। भग्ग दोषोती भगवा यानी द्वेष को भंग करने वाले वह है भगवा। तो इस तरीके से गौतम बुद्ध जी के लिए पाली में भगवा शब्द उपयोग किया गया है। जिसे यह सब पता है वह गौतम बुद्ध जी को भगवान बुद्ध इसीलिए कहते हैं। पाली लिटरेचर में भगवा या भगवान का अर्थ ईश्वर नहीं होता, बल्कि जिसने सभी वासना या तृष्णाओं को भंग कर दिया है वह है भगवा या भगवान। जब भगवान बुद्ध के गुणों को याद किया जाता है, उनको नमन किया जाता है, तब भी हम कहते हैं कि नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्स यानी वह भगवान अरहत सम्यक संबुद्ध को हम नमन करते हैं। गौतम बुद्ध जी और भिक्षु के चीवर का रंग केसरिया था, जिसे भगवान बुद्ध के समय कासाई रंग कहा जाता था। इसीलिए भिक्षु के चीवर को कासाई वस्त्र भी कहा जाता है। धम्मपद 9, 10 और 307 में यह देखने मिलता है, जहां भिक्षु के चीवर को कासाई कहा गया है। कासाई यानी कि डार्क ऑरेंज कलर। आज भी थिरवादी भिक्षु इसी कलर का चीवर धारण किए हुए दिखाई देते हैं। और फिर बाद में समय के साथ चीवर के कासाई या सैफरन रंग को ही भगवा बोले जाने लगा, क्योंकि गौतम बुद्ध और उनके भिक्षु सैफरन रंग के कपड़ों में ही दिखाई देते थे। और धीरे धीरे जो शब्द गुणों को दर्शाता था वह शब्द रंग सूचक बन गया। जिस भगवा शब्द का अर्थ राग मोह द्वेष को भंग करने वाला ऐसा होता था, उसी भगवा शब्द का अर्थ सिर्फ केसरिया रंग के अर्थ में सिमट कर रह गया। नमो बुद्धाय, सबका मंगल हो।